Dear students, from this video you will get information about number 1 reduced syllabus of elective English for plus 1 class, number 2 bi-monthly syllabus, number 3 structure of question paper, number 4 model test paper, and number 5 some important questions for exam. The following lessons and poems are deleted from the syllabus for academic years 2020-21. Book number 1, English Reader, Book 5. Number 1, The Story of Michael, Lesson number 4. Number 2, Abu Hassan and His Wife, Lesson number 9. Number 3, A Spark, Neglected Burns, The House, First, Lesson number 10. Number 4, A Spark, Neglected Burns, The House, Second, Lesson number 11. Book number 2, Selections from English Verse. Number 1, The Snake, Poem number 4. Number 2, The Brook, Poem number 7. Number 3, Casablanca, Poem number 8. Number 4, Elegy on the Death of a Mad Dog, Poem number 10. Book number 3, A Book of Essays and Stories. Number 1, The Kabliwala, Lesson number 8. Number 2, The Black Cat, Lesson number 12. Number 3, The Bat, Lesson number 14. Number 4, The Last Leaf, Lesson number 15. Dear students, questions related to grammar and composition from above mentioned chapters and poems will not come in the December test and in the final exam. A glimpse of bi-monthly syllabus, English elective, class 11th, session 2020-21. Dear students, you can take screenshots. Structure of question paper. Theory 80 marks, internal assessment 20 marks, assessment based on periodic tests 9 marks, project or assignments 9 marks, book bank 2 marks, total 100 marks. Structure of question paper 2020-21. Part A, objective type question number 1 will be compulsory. 16 marks. Question number 1. It will consist of 16 objective type questions carrying 1 mark each. Objective type questions may include questions with one word to one sentence answer, or fill in the blank, or true or false, or multiple choice type questions. English Reader, Book 5th, 5 marks. Selections from English Verse, 4 marks. A Book of Essays and Stories, 4 marks. Grammar, 3 marks. Part B, English Reader, Book 5th, Text for Detailed Study, 14 marks. Question number 2, Comprehension of a Passage. Comprehension is to be tested with the help of the following techniques. Number 1, Who spoke or wrote these words
टू होम और अबाउट होम और नेम ऑफ द चैप्टर एंड द ऑथर. नंबर टू शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस. नंबर थ्री मैचिंग एक्सरसाइज. नंबर फोर फिलिंग द ब्लैंक्स. नंबर फाइव मीनिंग्स ऑफ डिफिकल्ट वर्ड्स इन सिंपल इंग्लिश 10 मार्क्स. नंबर थ्री ए पार्ट एन एसे टाइप क्वेश्चन इन अबाउट 60 to 70 वर्ड्स ऑन करेक्टर स्केच और थीम एटसेट्रा विद इंटरनल चॉइस 4 मार्क्स. पार्ट सी सिलेक्शंस फ्रॉम इंग्लिश वर्ड्स टेक्स्ट फॉर डिटेल्ड स्टडी 7 मार्क्स. क्वेश्चन नंबर 4 ए पार्ट एक्सप्लेनेशन विद रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट 1 आउट ऑफ द 2 स्ट्रेंजर्स 4 मार्क्स. फोर्थ बी सेंट्रल आइडिया ऑफ अ पोएम 3 मार्क्स. पार्ट डी अ बुक ऑफ एसेज एंड स्टोरीज टेक्स्ट फॉर डिटेल्ड स्टडी 12 मार्क्स. क्वेश्चन नंबर 5 ए पार्ट शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस फ्रॉम डिफरेंट लेसन्स 3 आउट ऑफ 6 2 × 3 = 6. क्वेश्चन नंबर 5 बी पार्ट 1 एसे टाइप क्वेश्चन ऑन करेक्टर स्केच और थीम विद इंटरनल चॉइस 6 मार्क्स. पार्ट ई कंपोजिशन एंड ग्रामर 26 मार्क्स. क्वेश्चन नंबर 6 एप्लीकेशन और लेटर 5 मार्क्स. क्वेश्चन नंबर 7 एसे 1 out of 3 5 मार्क्स. क्वेश्चन नंबर 8 ए पार्ट डू एज डायरेक्टेड टाइप क्वेश्चन कवरिंग द फॉलोइंग आइटम्स. नंबर 1 वॉइस 2 मार्क्स. नंबर 2 नरेशन 2 मार्क्स. नंबर 3 यूज ऑफ वर्ड्स एज अ नाउन अ वर्ब और एन एडजेक्टिव और एन एडवर्ब इन अ सेंटेंस ओनली 1 वर्ड 1 मार्क. नंबर 4 कंबाइनिंग 2 सेंटेंसेस विद एप्रोप्रिएट लिंकर्स 1 मार्क. नंबर 5 फिल इन द ब्लैंक विद अ सूटेबल प्रेपोजिशन और अ डिटर्मिनर 1 मार्क. नंबर 6 वेरियस कंसेप्ट्स 2 मार्क्स. नंबर 7 ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेस 2 मार्क्स. क्वेश्चन नंबर 8 बी पार्ट ट्रांसलेशन फ्रॉम इंग्लिश इनटू वर्नाकुलर 5 मार्क्स. अ रनिंग पैसेज ऑफ 4 सेंटेंसेस ओनली. गुड हैंडराइटिंग 5 मार्क्स. अप्रोक्सीमेटली 20 to 25% क्वेश्चंस इन द दिसंबर टेस्ट विल कम फ्रॉम दिस मॉडल टेस्ट पेपर. यू कैन टेक स्क्रीनशॉट्स. आफ्टर दिस वी विल डिस्कस अबाउट सम इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस फॉर एग्जाम.
इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फॉर दिसंबर टेस्ट एंड फॉर फाइनल एग्जाम। नंबर वन, करेक्टर स्केच ऑफ गलीवा। नंबर टू, करेक्टर स्केच ऑफ एम्पायर। नंबर थ्री, द इन्फ्लुएंस ऑफ गांधी ऑन द माइंड्स ऑफ पीपल। लेटर्स, नंबर वन, इनवाइटिंग फ्रेंड टू स्पेंड अ वीक विद यू। नंबर टू, एप्लीकेशन टू द प्रिंसिपल टू इशू यू स्कूल लीविंग सर्टिफिकेट। नंबर थ्री, एप्लीकेशन टू गेट मोर बुक्स फ्रॉम लाइब्रेरी। एसेज, नंबर वन, इफ आई वर द प्रिंसिपल ऑफ माई स्कूल। नंबर टू, द पर्सन आई एडमायर मोस्ट। नंबर थ्री, दिवाली। नोट, प्लीज प्रिपेयर द मॉडल टेस्ट पेपर, बेस्ट ऑफ लक, प्लीज सब्सक्राइब द चैनल। दोस्तों, फिजिकल एजुकेशन तो इलावा तुसी इस चैनल ते इंग्लिश, हिस्ट्री, एनवायरनमेंट, समाज सेवा, कोरोना केयर आदि अनेक टॉपिक्स ते वीडियो वेख सकते हो। चैनल नू सब्सक्राइब करन ते धन्यवाद। यूट्यूब दी सर्च बार दे विच आपां दिनेश एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स लिखना है, साडे कोलों एक नवा पेज आ जाएगा। उन्दे उपरले पासे लिखा हुआ है दिनेश एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स, ते हेठां ऑप्शन दिती है सबसक्राइब दी। तुसी डायरेक्ट इत्थों भी सबसक्राइब कर सकते हो। जेकर कोई वीडियो देख रहे हो, जिवें कि आपां चैनल खोल लिया ते आपां कोई वीडियो देख रहे हाँ, ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀਡੀਓ ਚੱਲੇਗੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਆਪਸ਼ਨਸ ਆਣਗੀਆਂ। ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨਸ ਆ ਗਈਆਂ ਇੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਫੋਟੋ ਲੱਗੀ ਹੈ ਹੇਠਾਂ ਦਿਨੇਸ਼ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਸਪੋਰਟਸ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਆ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਦਾ ਬਟਨ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਦਾ ਬਟਨ ਨੱਪ ਲੈਣਾ ਇਸ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤਿੰਨ ਆਪਸ਼ਨਸ ਆਣਗੀਆਂ। ਜਦੋਂ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੱਪਾਂਗੇ ਤਾਂ ਤਿੰਨ ਆਪਸ਼ਨਸ ਆਣਗੀਆਂ। ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਆਲ, ਤਾਂ ਆਲ ਦੀ ਆਪਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਲੱਗ ਜਾਇਆ ਕਰੇ। ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਲਈ ਅਤੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ।